हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आप सभी को सर्दी ज़ुकाम, खांसी, गले की खराश, वायरल से बचने के लिए एक इम्यूनिटी बूस्टर बताने जा रही हूँ। हम जानते हैं कि जैसे ही हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज़ होगी, हमारे बॉडी फॉरेन मटेरियल से फाइट करने में उसे उतनी ही मदद मिलेगी। तो चलिए बनाते हैं हम ये इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए रॉ टर्मरिक, आधे इंच जिंजर, तुलसी लीव्स, अजवाइन, लौंग और काली मिर्च। तो यहाँ पर मैंने एक वेसल ले लिया है और उसमें मैं 3 कप पानी डालूंगी। तो जब तक हमारा पानी बॉईल होता है, हम यहाँ पर रॉ टर्मरिक, जिंजर, लौंग और काली मिर्च को कूट लेंगे। तो अब हमारा पानी बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसमें अजवाइन और तुलसी लीव्स डाल देंगे। साथ ही में हमने यहाँ पर जिसे क्रश किया था उसे भी डाल लेंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए बॉईल होने देंगे। हम इसमें थोड़ा सा नमक भी डालेंगे। तो 15 मिनट हो चुके हैं और हमारा काढ़ा अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो हम गैस ऑफ कर देंगे। अब हम स्ट्रेनर की मदद से अपने काढ़े को छान लेंगे और उसे कप्स में निकाल लेंगे। आप इस काढ़े को जब आपको सर्दी हो तब भी बना के पिएं और उसके बाद भी कंटिन्यू रखें। ये आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करने में डेफिनेटली हेल्प करेगी। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे अधिकतम लोगों तक पहुंचाएं। थैंक यू। हैव अ ग्रेट डे अहेड।